हो गई। हे गाइस जा रहे हैं हम पैराग्लाइडिंग के लिए तैयार। क्या बोलते, रेडी हो? रेडी बजरंग बाबा चलो भाई। रेडी हो? रेडी रेडी 1 2 3 चलते हैं। उसके बाद अंदर बम को पूरा पीछे कर दे कर दे बस ओके। ओ भाई कैसा लग रहा है भाई साहब पूरा पीछे कर। कितने 1000 फीट पे अपन? क्या हुआ? कितने 1000 फीट पे अभी? अभी 8000 ओके। अच्छा अपन को वहाँ उतरना है सामने ना। आपकी आज 5वीं है ना? लगता है क्या? ऐसे रखो बस। और मुझे नीचे का दिखाना हो तो ऐसे पैराशूट आएगा नीचे। एक कटा के छोड़ देना बस। क्या हुआ? सिर्फ एक ही कटाना राउंड। उसका एक्स्ट्रा पे है मेरे भाई। उसका एक्स्ट्रा पे है। अरे अच्छा ऐसे नहीं घुमाते। कोई नहीं ऐसे ही लो। नहीं यार मत करो भाई। ये मैं पैसे खत्म हो जाए मर जाएगा। आपकी दुकान पे रोकते हैं ना, उन्होंने रोक लिया। सर तो भारी होता है यार इसमें, नहीं होता? क्या हुआ? सर तो भारी होता है, तुम घुमाते हो कर तो सर तुम्हारा भी खुद का भारी हो जाता होगा। नहीं कुछ नहीं होता। आप ट्रेनिंग लेके आते हो? क्या हुआ? आप ट्रेनिंग लेके आते हो क्या? हाँ जी। कहाँ पे? इधर ही लिए ट्रेनिंग। इधर ही? तो ये क्या क्या चेक करते हैं? हमारे साथ तो वॉमिटिंग हो जाए यार। इसमें नीचे नीचे करते हो ना तुम, इसमें तो दिल बैठ जाता है भाई साहब। कैसे करते हैं? ये तो अपन बिल्कुल सीधा जा रहे हैं, तुम हल्का सा हिला दो तो भाई साहब। ये झूले वाला प्रोग्राम होने साथ, ये वो झूले वाला चलता है ना भाई साहब। मैं जंपिंग में कभी ना बैठूं भाई साहब, फिर इसका ऐसा है ना, इसका कितना होगा यार? इतना ऊपर थोड़ा नीचे।
घुमा रहा है ऐसे। अरे भाई ऐसे तो चक्कर आ जाएगा। जगन भाई धीरे धीरे जगन भाई मैं उतारना हूँ, मेरा बंदा खड़ा है वो सामने, ये जो वीडियो बना रहा है इसी के पास यहाँ पे। हम लैंडिंग कर चुके हैं भाई साहब अब तो। हैं? खोलो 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 भाई साहब एकदम मजा आ गया ना मजा। अरे भाई साहब बस पूछो मत, तगड़ो ही मजा आया अब तो मुझे तो। सामने से पढ़ा तो मैंने किया यार भाई बना तो बंद करो।